हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका डेली टेक ज्ञान में। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त सूरज। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आप नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन तुरंत पा सकें। हेलो दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे नेवी फोर्स रिस्ट वॉच की। इसे मैंने चाइना से मंगाया है और ये मुझे अराउंड 1000 रुपीज़ का पड़ा है। इसका डिस्क्रिप्शन मैं आपको लिंक पे दे दूँगा। अगर आप इसे मंगाना चाहते हैं तो आप वहाँ से मंगा सकते हैं। जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं, इसके कंटेन जो बॉक्स है उस पर लिखा हुआ है कि चाइना से इंपोर्ट किया गया है। अभी इसे मैं ओपन करता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये एक प्रोटेक्टिव बबल रैप पॉलीथीन के अंदर पैक है काफ़ी सेफली। मैं इसे यहाँ से निकालता हूँ और निकालने के बाद हमें ये पॉलीथीन के अंदर ये वॉच दिखाई देती है। इसे पॉलीथीन को मैं अभी खोलता हूँ। ये एक वाटर सील्ड पॉलीथीन है, वाटर टाइट सील्ड। इसके अंदर पानी ऑब्वियसली नहीं जाता होगा। ओके, अभी ये फाइनली हम एक और पॉलीथीन है इसके अंदर, इसे भी मैं ओपन करता हूँ। और फाइनली हमें ये वॉच दिखाई देती है। ओके, इस पॉलीथीन पे कुछ लिखा है, नेवी फोर्स फॉर ड्रीम 30 मीटर वाटर रेजिस्टेंट, यानी कि ये वॉच 30 मीटर तक वाटर रेजिस्टेंट है। दैट इज़ गुड। ये इसका लोगो है नेवी फोर्स का। ओके, हम अभी वॉच की तरफ बढ़ते हैं। ये वॉच आप देख सकते हैं, जैसे इसमें डुअल डिस्प्ले है, डिजिटल और एनालॉग दोनों है और ये काफ़ी स्टाइलिश वॉच लग रही है। इसके साथ एक ये यूज़र मैनुअल भी है। इस यूज़र मैनुअल को पहले चेक कर लेते हैं हम लोग। इंग्लिश में भी है यूज़र मैनुअल, दैट इज़ गुड। ओके, यहाँ पे एक कीज़ का फंक्शन दिया हुआ है ऊपर और ओके, ऑपरेशन मैनुअल। ओके, इस वॉच का मॉडल नंबर है NF9024 और ये मैनुअल चाइनीज़ में भी है, तो इसे हम अभी साइड में रखते हैं और वॉच पे जाते हैं। और वॉच के साथ एक वारंटी कार्ड भी है, जैसे आप देख रहे हैं। इस पर लिखा है इंटरनेशनल गारंटी, यूनिक डिज़ाइन नेवी फोर्स। और इस वारंटी कार्ड पे लिखा है योर वॉच कैरीज अ 1 ईयर वारंटी और द वारंटी इज़ नॉट वैलिड इन केस ऑफ एक्सीडेंट और आवर अनड्यू ओपनिंग। मतलब गलत तरीके से अगर आप इसे खोलते हैं और उस वजह से कोई नुकसान हो जाता है तो ये वारंटी कवर नहीं होगी। ये इंटरनेशनल गारंटी लिखा है आगे। अब हम वॉच पे जाते हैं। वॉच देखने में तो काफ़ी गुड लुकिंग है। इसमें डिजिटल और एनालॉग दोनों चीज़ें हैं और लाइट भी जलती है इसमें, ये देखिए। यस, आप रात में भी इसका इस्तेमाल अच्छे से कर सकते हैं। इसमें एक टैग लगा है ये नेवी फोर्स का, इसे मैं निकाल देता हूँ। प्रोफेशनल वाटरप्रूफ। टैग निकालते हैं हम। काफ़ी गुड लुकिंग वॉच है ये। इसे ओपन करके देखते हैं, प्लास्टिक निकालने की कोशिश करते हैं हम। ये प्लास्टिक पहले से खोलता हूँ मैं थोड़ा। ओके, ये प्लास्टिक निकल गया है। अभी इसे पूरा निकाल देता हूँ मैं। अब इसे ओपन करता हूँ, पहन के देखते हैं कैसी लगती है ये वॉच आपके रिस्ट पे। थोड़ी सी बड़ी है ये वॉच मेरे लिए, मुझे थोड़ा छोटा कराना पड़ेगा इसे। अदरवाइज़ इट्स अ वेरी गुड लुकिंग वॉच, बहुत ही बढ़िया वॉच है ये। इसके फंक्शन चेक कर लेते हैं अभी हम। ये ओके, फर्स्ट फंक्शन है
आई होप आपको दिख रहा होगा। पहले हम ये बटन दबाते हैं। ओके, ये स्टार्ट स्टॉप है। अभी हम टाइमर स्टार्ट कर देते हैं और ओके, ये सही काम कर रहा है। स्टॉप और इसे इस बटन से रीसेट, अगेन बैक नॉर्मल। ओके, अभी नेक्स्ट यहाँ से आप टाइम सेट कर सकते हैं और ये लाइट का फंक्शन है। ओके, तो ये वॉच एकदम परफेक्टली काम कर रही है। मैंने इसे चाइना से मंगाया था, बट मुझे थोड़ा डर भी लग रहा था कि रास्ते में कहीं ये ख़राब ना हो जाए, बट ये टोटली अच्छे से काम कर रही है। और इसे आप प्रोफेशनल, बेसिकली आप ऑफिस में या पार्टीज़ में आराम से पहन सकते हैं। काफ़ी स्टाइलिश वॉच है। अराउंड 1000 के करीब मैंने इसे ख़रीदा है चाइना से। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा। आप भी इसे ख़रीदना चाहें तो ख़रीद सकते हैं। वाटर रेजिस्टेंट है, काफ़ी शाइनिंग वॉच है ये, आप देख सकते हैं इस पर। ब्यूटीफुल डिज़ाइन, पूरा मिरर फिनिश दिया है इस वॉच को। इसके रिस्ट स्ट्राइप भी काफ़ी बेटर हैं, काफ़ी मजबूत ही लग रहे हैं मुझे। पूरा मेटल का पार्ट है, इसमें कोई भी प्लास्टिक पार्ट नहीं है। थैंक यू दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।